अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देखो ये वीडियो पूरा। तो देखो ये परिंदे क्या करते हैं बेचारे। हम जाते हैं जंगलों में और हम पेड़ पौधे कट करते हैं, इसलिए पेड़ पौधे कट मत करो। देखो ये परिंदे कहाँ जाएंगे फिर, आप सोचो पहले। और ये वीडियो एंड तक देखो जरूर। और फिर देखो अल्लाह की कुदरत।